नमस्कार साथियों, जीवन ज्योति डॉट शक्ति प्रोग्राम में एक बार आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, मैं जो आपको बताना चाहता हूँ ये आप अच्छी तरह जानते होंगे। इसको हल्दी कहते हैं। ये कच्ची हल्दी आजकल बाज़ार में मिल जाती है। ये देखिए, ये हल्दी है। अभी इसको आप देख रहे हैं, ये हल्दी कच्ची हल्दी होती है। तो इसको हम अच्छी तरह जानते हैं और तकरीबन भारत के सभी रहने वाले जो लोग हैं वो इस हल्दी का प्रयोग करते हैं, यानी कि पूरा संसार ही इस हल्दी को अच्छी तरह पहचानता है। किंतु हम कभी कभी घरेलू नुस्खे में नहीं जानते हैं कि ये हल्दी हमारे लिए कितना रामबाण औषधि का काम करती है। तो आइए हम जानते हैं इस हल्दी का जो परिचय है। इसको तो हल्दी कहते हैं, आप अच्छी तरह जानते हैं। इसका जो गुण धर्म है, ये उष्णवीर्य होने के कारण यह कफवात शामक है, पित्तरेचक तथा वेदना स्थापन है, तथा तिक्त होने के कारण पित्त शामक, कफ रक्त प्रसादन, रक्तवर्धक एवं रक्त स्तंभन भी है। हल्दी प्रमेह के रोगियों के लिए एक बहुत ही सर्वश्रेष्ठ औषधि है, जिसका मैं आपको बताऊंगा कि इसका कैसे इस्तेमाल करना है। साथियों, हल्दी का प्रयोग हम कफ विकार, यकृत विकार, रक्त विकार, अतिसार, प्रतिशाय, प्रमेह, कामला, चर्म रोग आदि खतरनाक बीमारियों में कर सकते हैं। तो ये था इसका गुण धर्म। तो मैं आपको बताता हूँ कि जिनको साथियों, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा पीलिया रोग यानी कि कामला रोग जिसको कहते हैं। यदि किसी को पीलिया रोग हो गया है तो उसके लिए क्या करेंगे। तो साथियों, जिनको कामला रोग हो जाता है उसके लिए हम क्या करेंगे, उसमें 1 चम्मच हल्दी ले लीजिए। 1 चम्मच हल्दी या 5 ग्राम हल्दी काफ़ी है। तो चम्मच कई तरह की होती हैं, इसलिए 5 ग्राम हल्दी ले लीजिए आप। 5 ग्राम हल्दी को मट्ठे में मिला लीजिए और मट्ठे में मिलाने के बाद में सुबेरे और शाम दोनों समय पिलाएंगे तो 1 हफ्ते के अंदर अंदर पीलिया रोग यानी कि कामला रोग पूरी तरह ठीक हो जाएगा। तो साथियों, पीलिया रोग में हम इसको हल्दी चूर्ण को मट्ठे में मिला के ले सकते हैं। दूसरा साथियों, यदि आपको खांसी आ रही है, बहुत ज़्यादा खांसी है, तो खांसी में जो है हम क्या करते हैं कि जो हल्दी का चूर्ण है या सूखी हुई हल्दी है, इसको हम जला देते हैं। और जलाने के बाद में जो इसका धुआं होता है, इसका धुआं हम जब अंदर लेते हैं तो जो है हमारा जुखाम, खांसी, जो उसमें बहुत तरह का आराम मिल जाता है और हमारा कफ पूरी तरह बाहर निकल जाता है। और खांसी जुकाम में हम क्या करते हैं, हल्दी का चूर्ण 1 से 2 ग्राम ले लीजिए, उसको तवे पे भून लीजिए और तवे पे भूनने के बाद में और थोड़ा सा शहद मिला करके चाटने से भी आपका खांसी और जुकाम ठीक होता है। तो साथियों, आप हल्दी को जला करके उसका धुआं लेंगे तो भी जुकाम में आपको आराम मिलेगा, खांसी में आराम मिलेगा। और खाने के लिए यदि 1 से 2 ग्राम हल्दी का चूर्ण भून करके तवे पर और उसमें शहद डाल के खाएंगे तो भी आपकी खांसी पूरी तरह ठीक हो जाएगी, जुकाम में भी आराम मिलेगा। तो साथियों, इसके लिए सबसे ज़रूरी बात यही है कि हमको 1 घंटे तक पानी नहीं पीना है। यदि हम 1 घंटे तक पानी नहीं पिएंगे तो हमारी जो है खांसी और जुकाम बहुत शीघ्र ही ठीक हो जाती है। साथियों, यदि आपके दांतों में पायरिया की समस्या है, दांतों में से बदबू आ रही है, दांतों में से खून आ रहा है, दांतों में दर्द है, तो उसके लिए क्या करें, आप सेंधा नमक और सरसों का तेल दोनों ले लीजिए। सेंधा नमक और सरसों का तेल थोड़ा थोड़ा ले करके और उसमें ये हल्दी का चूर्ण मिला करके और इसको हाथ पर ऐसे ऐसे कर करके ऐसे मिला करके अच्छी तरह और अपने दांतों की मसूड़ों की मालिश करेंगे धीरे धीरे। तो आप देखेंगे कि 3-4 दिन में ही पायरिया रोग पूरी तरह ठीक हो जाता है। बशर्ते कि आप अच्छी तरह से अपने दांतों की मालिश करें, मसूड़ों की मालिश करें। शाम सवेरे दोनों समय मालिश करने से 3-4 दिन में ही पायरिया रोग ठीक हो जाता है। तो साथियों, पायरिया रोग में हम सरसों का तेल, सेंधा नमक और हल्दी के मिश्रण को लगा करके अपने दांतों को स्वस्थ बना सकते हैं।
साथियों दूसरा प्रमेह रोग होता है, जो प्रमेह रोग जो है बैक्टीरिया से फैलता है, वो भी बहुत कष्टदायक होता है। तो उसके लिए आप क्या करें, 2 से 5 ग्राम हल्दी ले लीजिए और 2 से 5 ग्राम हल्दी को जो है आंवले के जूस में डाल लीजिए, आंवले का रस में डाल लीजिए और उसको आंवले के रस में मिला करके पीने से प्रमेह रोग में बहुत ही जल्दी राहत मिल जाती है। तो साथियों प्रमेह रोग में हम हल्दी और आंवले का जूस का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा साथियों, बवासीर, यदि किसी को बवासीर हो गई है तो बवासीर बहुत कष्टदायी होता है। उसके लिए क्या करें, सेंहुड़ का दूध ले लीजिए। सेंहुड़ वही है जो हम खेतों के आसपास बाड़ बनाने में काम में लेते हैं, जिसको देसी कैक्टस भी कहा जाता है। वो बड़ा वाला सेंहुड़ ले लीजिए जिसको हम बाड़ बनाने के काम में लेते हैं खेतों के आसपास, अपने खेत को बचाने के लिए जानवरों से। तो सेंहुड़ का दूध और 10 ग्राम ये हल्दी, 10 ग्राम हल्दी का चूर्ण और सेंहुड़ का दूध अच्छी तरह मिला करके और बवासीर जहाँ पर है वहाँ पर लेप करने से कि हर तरह के जो है मस्से कट जाते हैं। तो उसमें पूरी तरह से बवासीर ख़त्म हो जाता है। तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें बवासीर के रोग में। साथियों दूसरा, चोट मोच, चोट है, मोच हो गई है या कहीं सूजन है, दर्द है, तो वहाँ पर आप सरसों का तेल ले लीजिए। सरसों के तेल में हल्दी का चूर्ण और थोड़ा खाने वाला चूना मिला करके लेप करने से चोट मोच और सूजन में बहुत ही जल्दी आराम मिल जाता है। तो साथियों चोट मोच के लिए आप इसका इस्तेमाल करें। दूसरा साथियों, अंत में मैं आपको बताना चाहूँगा हल्दी का एक बहुत ही बेहतरीन नुस्खा। ये जो हल्दी का चूर्ण है, आप हल्दी का चूर्ण इस्तेमाल कर सकते हैं, या जो कच्ची हल्दी है इसको भी कूट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको करना क्या है, रात को खाना खाने के बाद 1 घंटे बाद या जो आपका खाना हजम हो जाए उसके बाद दूध ले लीजिए। दूध के अंदर आप इस हल्दी को, कच्ची हल्दी को कूट करके अच्छी तरह उसमें डाल लीजिए और डालने के बाद थोड़ा सा पका लीजिए। और पकाने के बाद में आप इसमें थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर मिला करके जब आप पिएंगे तो मैं आपको विश्वास के साथ कहता हूँ कि समस्त तरह की बीमारियाँ धीरे धीरे अपने आप ठीक हो जाएंगी। ताकि ये हल्दी बहुत ही गुणकारी है, बहुत ही अच्छी है, एंटीबायोटिक का काम करती है। तो दूध में यदि हल्दी डाल के आप रोज़ पीते हैं, नियम अनुसार ज़्यादा हल्दी नहीं लेनी है, जितना आप हजम कर सकें उतनी हल्दी लेनी है। ज़्यादा हल्दी लेने से नुकसान करती है हल्दी। तो चुटकी भर हल्दी अपने को लेनी है। अगर पाउडर का रूप लेना है तो इतनी हल्दी जो है लेनी है आपको दूध में। और अगर आप ये कच्ची हल्दी ले लेते हैं तो जितना अदरक डालते हैं हम चाय में, एक चाय के अंदर, उतना आप फुट के डाल लीजिए। दूध के अंदर हल्दी मिला करके पीने से और चुटकी भर दालचीनी डाल के मिला लीजिए उसमें, और उसमें चीनी नहीं डालना है आपको, कोई मीठा नहीं डालना है। अगर आपको मीठा पसंद है तो थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर मिला लीजिए, उससे दूध थोड़ा मीठा हो जाता है। तो आप यदि रोज़ नियम अनुसार इसको पीते हैं तो आपकी समस्त तरह की बीमारियां धीरे धीरे अपने आप ठीक हो जाती हैं। तो साथियों ये था एक टिप्स स्वस्थ बेहतर जीवन जीने के लिए, अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए। आशा करता हूँ हल्दी के बारे में जो मैंने आपको जानकारी दी है आपको पसंद आएगी, और आप मुझे इसको वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आप मेरी वीडियो को शेयर कर सकते हैं, और यदि आप मुझसे कोई बात करना चाहें तो फेसबुक पे आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।